जी सर, आप कहाँ से आए आप? मैं लंदन से आया हूँ। लंदन से। जी देखिए, इनको जो दिक्कत थी L5S1 वर्टिब्रल में पेन था। इन्होंने कितने साल से दिक्कत थी आपको? तो बहुत 15 साल से। 15 साल से। तो हमारे पास ये डायरेक्ट वीडियो देख कर लंदन से हमारे पास ट्रीटमेंट लेने के लिए आए। तो सर, हमारा एक्सपीरियंस क्या रहा आपका और ट्रीटमेंट कैसा रहा, आप खुद बताइए। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। किसी तरीके की कोई दिक्कत? नहीं। ये हमारे पास 3 to 4 डेज स्टे किया अलीगढ़ के अंदर, और इन्होंने ट्रीटमेंट भी लिया। और अब खुद बताएंगे कि कैसे फर्स्ट डे कैसा रहा, सेकंड डे रहा। खुद बताइए जो आप कहना चाहते हैं और लोगों से, जो भी आप बताना चाहते हैं। पहले दिन तो थोड़ा सा पेन रहा, जी। लेकिन नींद आ गई। दूसरे दिन सवेरे उठने में थोड़ा झिझक आ रही थी। झिझक आ रही तो थी। उठा। तो सेकंड डे थोड़ी कम हो गई। अब थर्ड डे आज तो बिल्कुल ही कम हो गई थी। जी जी। अब इंशाल्लाह कल लास्ट ट्रीटमेंट है, तो कहते हैं बस अब ठीक हो जाएंगे सारे। तो किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? नहीं। ठीक है, तो देखिए हमारी जो वीडियोस देखते हैं व्हाट्सएप करिए, आपको एड्रेस मिल जाएगा।